अब भाई चिंटू और मिंटू फंस गया था और ऊपर था भाई साहब मकड़ी, ऊपर था भाई साहब मधुमक्खी जो इनको उड़ा के लेके बलून बना दे रहा था। भाई मेरा काम ये है कि ऊपर वाले से भी इनको बचाओ और नीचे कांटा से भी इनको बचाओ, दोनों साइड से इनको फूट रहा है। अब पता नहीं ये लोग कुत्ता है या फिर बलून सबके सब उड़ा के लेके जा रहा है, सबको लोग फोड़ दे रहा है। अब तो लोग को फोड़ा फुला दिया। अब भाई पता नहीं ये है पांडा या फिर गेंडा, पर भाई साहब ये मधुमक्खी बहुत है शाना, एक को बचा लिया दूसरा पिल गया। ये सब क्या देखना पड़ रहा है। भाई चिंटू और मिंटू की जोड़ी पहन की लोड़ी।